बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाजिर हूँ आपकी खिदमत में पाकिस्तान के मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ। मौसम की ताज़ा तरीन रिपोर्ट शेयर करने से पहले बराए मेहरबानी आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आप तक भी वेदर की नोटिफिकेशन बआसानी पहुँच सकें। बहुत शुक्रिया। मौसम की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक सबसे पहले पंजाब के मौसम पर बात की जाए तो पंजाब के तमाम इलाकों में, पाकिस्तान के बलाई और मशरकी इलाके और पंजाब के वस्ती और जनूबी इलाकों में गरज चमक के साथ तेज़ बारिशों के आगाज़ होने वाले हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशें इंतहाई ख़तरनाक हो सकती हैं क्योंकि 2 से 3 सिस्टम चाइना बॉर्डर से आपस में मिलकर ख़तरनाक तरीके में बन चुके हैं। और अब ये जिन इलाकों को सबसे ज़्यादा ख़तरनाक असरअंदाज करेंगे, नाजरीन उन शहरों के नाम याद कर लें जिनमें फाजिलपुर, राजनपुर, मिठानकोट, खानबेला, जतोई जनूबी, अलीपुर, बहावलपुर, लोधरा, दुनियापुर, शुजाबाद, जामपुर, माय होम टाउन, चूती और मलिका इलाकों में, शुजाबाद और मलिका इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ तूफ़ानी सैलाबी बारिशों का इम्कान है। इस दौरान कहीं कहीं सूरत हाल ख़राब भी हो सकती है। महकमे मौसमियात के मुताबिक ये बारिशें हर जगह नहीं होंगी बल्कि किसी किसी हिस्से में होकर ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन जहाँ होंगी तो वहाँ पर शदीद ख़तरनाक तरीके से होंगी। लाहौर, फैसलाबाद, ओकाड़ा, साहिवाल, पाक बतन, चिश्तियाँ, हासिलपुर, लिया, भक्कर, कसूर, शेखपुरा, मियाँ वाली, खुशाब, भक्कर और मलिका इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, झंग सरदार, जहलम, अटक, चकवाल, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, जौहराबाद टाउन शहर और मलिका इलाकों में भी शदीद मूसलाधार बारिश का इम्कान है। अलबत्ता ये बारिश तो ज़्यादा देर नहीं टिकेगी, यानी ये बारिश कहीं कहीं पर होगी और वहीं से निकल के ख़त्म हो जाएगी और अगले दिन तक बारिश के इम्कान नहीं रहेंगे, लेकिन जहाँ पर होगी तो वहाँ पर ख़तरनाक तरीके से असरअंदाज होगी। अब आप लोगों को बताते चलें कि इस दौरान सुबह सिंध के भी चंद एक इलाके सखर, जैकबाबाद, लाड़काना, शादात कोट, मिट्टी, मटियारी, सांगड़, मीरपुर खास, नवाबशाह, हैदराबाद, नूरियाबाद और मलिका इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश के चंद एक इम्कानात मौजूद हैं, जिसके ज़रिए असर कहीं कहीं बूंदाबांदी या हल्की बारिश या दरमियानी बारिश देखने को मिल सकती है। और आंधी भी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद ख़तरनाक चल सकती है। और कल शाम रात इस्लामाबाद में कहीं कहीं 30 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड है और किसी किसी हिस्से में दरमियानी आंधी भी देखने को मिली। ये जो सिस्टम है इसके ज़रिए असर सूबा सिंध के मशरकी इलाकों में तेज़ आंधी चल सकती है और उधर की तेज़ आंधी के असरात कीथर के पहाड़ों से निकलते हुए सीधा सीधा कराची में भी दाखिल हो सकते हैं, जिसके ज़रिए असर कराची में चंद एक मुकामात पर तेज़ आंधी चलने का इम्कान है। अलबत्ता बारिशों के फ़िलहाल इम्कानात मौजूद नहीं है। सूबा सिंध के मौसम पर बात की जाए तो सूबा सिंध में भी अगले 2 से 3 रोज़ तक मौसम खुश्क रहेगा। साहिली पट्टी के अलावा तमाम इलाकों में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने का इम्कान है। साहिली पट्टी के अलावा बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान और पहाड़ी कश्मीरी इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश के अच्छे इम्कानात मौजूद हैं। अलबत्ता साहिली इलाकों में कुछ दिन तक मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। कैटी बंदर, नवाबशाह, मेहराबपुर, रसूलपुर, मिट्टी, मटियारी, हैदराबाद, नूरियाबाद, कैटी बंदर, इस्लामकोट, थरपारकर, नगर पारकर, कराची, बदीन और मलिका इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशों के इंतहाई कम इम्कानात मौजूद हैं। अलबत्ता इन इलाकों में 2 जून के बाद मौसम खुशगवार होने का इम्कान है। समुद्री बादलों के ज़रिए असर सुबह या शाम के औकात में साहिली इलाकों में गरज चमक के साथ हल्की या दरमियानी बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। सुबह के वक्त रोज़ाना की बुनियाद पर बादल देखने को मिल सकते हैं, जिसकी वजह से हल्की बूंदाबांदी और हल्की बारिश के इम्कानात रोशन। अलबत्ता जून के 3rd वीक से शदीद मूसलाधार और तूफ़ानी बारिशें कराची और मलिका इलाकों को असरअंदाज करेंगी, जिसके ज़रिए असर ज़्यादातर इलाकों में कराची और मलिका इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा भी जाहिर कर दिया गया है। नाजरीन, ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़। मिलते रहेंगे आगे की वीडियोज़ में। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।